अगर आप एरोप्लेन से सफर करते हैं तो ये गलती कभी मत करना, वरना आपको भरने पड़ सकते हैं पूरे 25 लाख का जुर्माना। काफी बार देखा गया है लोग प्लेन के अंदर इमरजेंसी गेट को खोल देते हैं, जिससे मात्र पलक झपकते ही 6 सेकंड के अंदर स्लाइड खुल जाती है। यह दुनिया की सबसे महंगी डिस्पोजेबल आइटम है, जिसे एक बार यूज करने का खर्चा 25 लाख रुपए तक का आता है। यह इतनी हाई टेक्नोलॉजी से बनी होती है कि 90 सेकंड तक 1000 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा का तापमान झेल सकती है। अगर मैं सिंपल भाषा में कहूँ तो प्लेन के अंदर आपके बचने के चांसेस ओनली 90 सेकंड तक हैं। इसकी खास बात यह भी है कि पानी के अंदर वोडका काम भी कर सकती है।